हेलो माय यूट्यूब फैमिली। आज हम भराना भिंडी एंड तोरई बनाना सिखा रहे हैं आपको। देखिए ऐसे काट लीजिए, बीच में से छील लीजिए इनको छोटा छोटा करके। उसके बाद इसका मसाला तैयार करते हैं भरने वाला। अजवाइन, हल्दी लेनी है आपको थोड़ी सी अपने अनुसार, मिर्च, और इसके बाद अमचूर ले लीजिए थोड़ा सा। फिर सौंफ लेना है आपको थोड़ा सा, सौंफ थोड़ा सा और सभी के अकॉर्डिंग ज़्यादा लेना है एक्स्ट्रा थोड़ा सा। फिर इसमें हींग डाल लीजिए। फिर नमक डालना है इसमें अपने स्वाद अनुसार। फिर थोड़ा सा इसमें तेल डालेंगे जिससे ये सारा मिक्सचर है जो आपस में मिक्स हो जाए। इसको मतलब थोड़ा थोड़ा गीला गीला हो जाए जिसमें हम इजीली भर पाएँ। देखो इस तरीके से हमें इसके अंदर भरना है, एक एक करके सारी तोरई और भिंडी के अंदर सभी भरना है। फिर इसके बाद हम आ जाते हैं अब इनको लास्ट ऑप्शन फ्राई करने के लिए। चॉपिंग तेल लेना है, हरी मिर्च काट रहे हैं ये देखो इसमें छौंकने के लिए। और ये डाला हमने अजवाइन और हींग। हींग गर्म होने के बाद इसमें मिर्च डाल दी हमने। आप चाहो तो मिर्च पहले भी डाल सकते हैं, पर हम लोग बाद में डालते हैं, ठीक है मिर्च। अब इसके बाद हम भराना जो तोड़ रही हैं आपकी भिंडी है उनको आप इसमें डाल दीजिए फ्राई होने के लिए और अच्छे से पकने दीजिए इसको। और इसमें थोड़ा सा तेल थोड़ा ही रखिए क्योंकि ये तोरई और ये भराना भिंडी छोड़ जाती हैं तो बहुत ऑयली हो जाता है, तो इसलिए हल्का सा ऑयल डालना है आपको छौंकने के लिए। और अब इसको ढक के रख दीजिए और ऐसे हिलाते रहिए थोड़ी थोड़ी